गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, इन दिस लेक्चर वी विल डिस्कस एक्सरसाइज 1.5 क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6 एंड वी विल डिस्कस लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स रिलेटेड टू रियल नंबर्स एंड एक्सरसाइज 1.6। डियर स्टूडेंट्स, इन माई प्रीवियस लेक्चर आई हैव डिस्क्राइब्ड द कॉन्सेप्ट ऑफ any real number which is greater than 0, how can we represent on the number line. We will use that concept in this lecture in question number 4. In question number 4 say that represent a square root 9.3 on the number line. How can we represent this real number on the number line? Let us see. In question number 4, square root 9.3, we have to draw a line segment whose length is 9.3. Suppose that this line segment is AB. Now, we have to draw a 1 unit length from B. Suppose that BC is a 1 unit length. Now the total length between A and C is 9.3 plus 1 is equal to 10.3. It means the length AC is equal to 10.3. Now we have to draw a perpendicular bisector of line segment AC. How can we define this value? We have to take a radius that is more than half of AC. Cut an arc above the line segment AC and below the line segment AC. Suppose that this arc is this above the line segment and below the line segment AC. Just same like we have to do the process from C. Suppose that this arc, cut this arc at a point above the line segment M and below the line segment N. Now join these two points. Suppose that this line segment MN cut the line segment AC at a point O. Now we have to take a radius whose length is OA. We draw a semicircle whose center is O. Suppose that this semicircle is this. Now we have to draw a perpendicular from point B. Suppose that this perpendicular line is BX and whose length is from B to P. Suppose that P is the point the line BX cut the semicircle, or this point is P. हमने जब परपेंडिकुलर यहाँ से ड्रा किया है, परपेंडिकुलर लाइन बी एक्स, तो ये जो बी एक्स परपेंडिकुलर लाइन है ये इस सेमी सर्कल को किस पॉइंट पर कट करता है? पॉइंट पी पर कट करता है. एंड वी नो विद द हेल्प ऑफ पाइथागोरस थ्योरम द लाइन सेगमेंट बी पी आर रिप्रेजेंट स्क्वायर रूट 9.3. हाउ? जॉइन दीज टू पॉइंट्स O and P. See here, OBP is a right angled triangle. And then we apply the concept of Pythagoras theorem and then we get a square root 9.3 represent BP. These are the points we have
discussed in my previous lecture. So just we denote these things here. Now we want to represent a square root 9.3 on the number line. So now we increase this line segment BC and we have to take a radius whose length is BP, put the needle of compass at a point B and take a radius whose length is BP and cut an arc which cut this line, suppose that at a point Q. This point Q represent square root 9.3 on the number line and the length of BQ is equal to BP is equal to 9.3 in square root. Because we know that the radius of any circle is always constant. BP is a radius, BQ is a radius, so BQ is equal to square root 9.3. ये बहुत ही सिंपल है. क्या करते हैं, पहले हम एक लाइन सेगमेंट AB ड्रा करते हैं जिसकी लेंथ कितनी होती है 9.3 होती है. फिर हम वन यूनिट का एक लेंथ ड्रा करते हैं जिसकी लेंथ कितनी है BC है और वह वन यूनिट की है. अब क्या करेंगे, A और C कहाँ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करते हैं. परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करने का कॉन्सेप्ट आप लोगों को छोटी क्लासेज में बताया गया होगा. क्या करते हैं, AC में हम मोर देन हाफ की रेडियस लेते हैं, A से लेंगे और एक आर्क ड्रा करेंगे अबव द लाइन, लाइन के ऊपर या लाइन सेगमेंट के ऊपर और एक नीचे बिलो द लाइन. वही प्रोसेस हम सी से करते हैं, दोनों आर्क एक दूसरे को जिस पॉइंट पर कट करते हैं, एक को हम एम कर दिए एक को एन कर दिए, इन दोनों को अगर हम ज्वाइन कर देंगे तो ये जो लाइन सेगमेंट आपने ज्वाइन किया है ये ए सी को किसी पॉइंट पर कट करेगा, इंटरसेक्ट करता है, तो जिस पॉइंट पर ये इसको इंटरसेक्ट करेगा कट करेगा उस पॉइंट को क्या कर देंगे हम ओ से डिनोट कर देंगे. अब ये ओ क्या हो गया, ये आपका एम एन और ए सी का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हो गया. ठीक है, अभी इस पॉइंट को हम सेंटर मान लें और ओ ए की रेडियस ले लें या ओ सी की रेडियस ले लें, दोनों सेम हैं. तो एक हमने सेमी सर्कल ड्रा कर दिया. अब जो सेमी सर्कल हमने ड्रा किया है ये एबव द लाइन है. अब हम पॉइंट बी से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रा करें. जो परपेंडिकुलर लाइन ड्रा करेंगे बी एक्स, ये जो बी एक्स है या सेमी सर्कल को पॉइंट पी पर कट करता है सपोज करिए, तो जो लाइन सेगमेंट आपका बी पी बनेगा वो स्क्वायर रूट 9.3 को रिप्रेजेंट करेगा विद द हेल्प ऑफ पाइथागोरस थ्योरम. ठीक, हम पाइथागोरस थ्योरम से इसको प्रूव भी कर सकते हैं. इसको मैंने जो है डिस्क्राइब भी किया है अपने प्रीवियस लेक्चर में. अब ये नंबर लाइन के एबव में है ना, ऊपर है, हमें नंबर लाइन पर इसको रिप्रेजेंट करना है. तो नंबर लाइन पर अगर इसको हमें रिप्रेजेंट करना है तो क्या करेंगे, हम अपने कंपास में बी पी की रेडियस ले लेते हैं. बी पी की रेडियस लेंगे और कंपास के निडिल को हम बी पर रखकर एक आर्क ड्रा करेंगे. जो आर्क होगा वह इस लाइन को जो आपने बी सी लिया था उसको इंक्रीज कर दीजिए. अब जब इंक्रीज कर देंगे तो ये एक लाइन बन जाएगा, इस लाइन को किसी पॉइंट पर कट करेगा, सपोज करिए पॉइंट आपका क्यू है और ये जो पॉइंट क्यू होगा ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, स्क्वायर रूट 9.3 को, और इसकी लेंथ जो बी क्यू होगी वो किसको रिप्रेजेंट करेगी, स्क्वायर रूट 9.3. तो ये आपका नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट हो जाएगा और ये आपका जो प्रोसीजर है ये किसी भी पॉजिटिव रियल नंबर के लिए ऑलवेज ट्रू रहेगा. इट इज़ क्लियर. लेट अस कंसीडर क्वेश्चन नंबर 5. इन क्वेश्चन नंबर 5 सेज दैट रेशनलाइज द डिनोमिनेटर्स ऑफ द फॉलोइंग. हमें रेशनलाइज करना है जो हमारे डिनोमिनेटर्स हैं. यहाँ देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में 1/√7. इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे हम सॉल्व करेंगे, जब हमारे डिनोमिनेटर में केवल √7 या √x कुछ भी हो तो उसी नंबर से हम क्या करते हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर देते हैं. वी हैव टू मल्टीप्लाई न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर विद द गिवन डिनोमिनेटर
in this case. 1 multiplied by square root 7, we have to get square root 7. And square root 7 multiplied by square root 7, we have to get 7. See here, 7 is a rational number. यहाँ क्या है, हमारा डिनोमिनेटर एक रेशनल नंबर है, सो वी हैव टू गेट दिस 1 बाई स्क्वायर रूट 7 इन रेशनलाइज फॉर्म स्क्वायर रूट 7 बाई 7. इट इज क्लियर. नाउ इन क्वेश्चन नंबर सेकेंड, 1 बाई स्क्वायर रूट 7 माइनस स्क्वायर रूट 6, हाउ कैन बी रेशनलाइज दिस नंबर. सी हियर, हियर द साइन इज नेगेटिव. नाउ वी मल्टीप्लाई स्क्वायर रूट 7 प्लस स्क्वायर रूट 6, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. 1 मल्टीप्लाइड बाई स्क्वायर रूट 7 प्लस स्क्वायर रूट 6 अपॉन स्क्वायर रूट 7 माइनस स्क्वायर रूट 6 मल्टीप्लाइड बाई स्क्वायर रूट 7 माइनस स्क्वायर रूट 6. वी नो दैट द आइडेंटिटी ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी इज इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. नाउ 1 मल्टीप्लाइड बाई स्क्वायर रूट 7 प्लस स्क्वायर रूट 6 इज स्क्वायर रूट 7 प्लस स्क्वायर रूट 6 अपॉन ए स्क्वायर मीन्स 7, स्क्वायर रूट 7 स्क्वायर मीन्स 7, बी स्क्वायर मीन्स स्क्वायर रूट 6 स्क्वायर मीन्स 6. इट इज क्लियर हियर. नाउ 7 माइनस 6 इज 1, दिस वैल्यू इज स्क्वायर रूट 7 प्लस स्क्वायर रूट 6. It means if we have any number in this frame square root a minus square root b, then we have to, the rationalized form of this number is square root a plus square root b upon a minus b. ये वैल्यू देखिए यहाँ पर रिप्रेजेंट हुआ है कि नहीं हुआ है. ये square root 7 माइनस स्क्वायर रूट 6 यहाँ है और यहाँ पर प्लस हो गया स्क्वायर रूट 7 प्लस स्क्वायर रूट 6. और यहाँ देखिए ए माइनस बी, ए माइनस बी मीन्स 7 माइनस 6 कर देंगे तो वैल्यू आपकी 1 हो जाएगी. तो ये होगा व्हेन ए इज़ ग्रेटर देन बी, जब आपका ए जो है वो बी से ग्रेटर होगा. ये इसी केस में ही लगेगा, अदर केस में नहीं लगेगा. अगर ये लेस देन होता तो दूसरा केस बन जाता, यहाँ पर आंसर निगेटिव फॉर्म में आता है. तो नेगेटिव के फॉर्म का हमारे सिलेबस में क्वेश्चन भी नहीं बनता है और ये जो है वैल्यू आपको रिप्रेजेंट भी नहीं करनी पड़ती है. ग्रेटर का केस आपके सिलेबस में बन रहा है. ठीक, लेट अस कंसीडर क्वेश्चन नंबर थर्ड. इन क्वेश्चन नंबर थर्ड अ रिप्रेजेंट 1 बाय स्क्वायर रूट 5 प्लस स्क्वायर रूट 2. हाउ कैन बी रेशनलाइज दिस नंबर? We multiply numerator and denominator by square root 5 minus square root 2. The conjugate of square root 5 plus square root 2 is square root 5 minus square root 2. तो इसका conjugate क्या होगा? यहाँ plus sign है तो यहाँ माइनस साइन हो गया. नाउ 1 मल्टीप्लाइड बाय दिस नंबर जस्ट सेम ए प्लस बी ए माइनस बी, देन वी गेट ए स्क्वायर मीन्स 5, बी स्क्वायर मीन्स 2, 5 माइनस 2 इज 3 एंड दिस वैल्यू इज स्क्वायर रूट 5 माइनस स्क्वायर रूट 2. दिस इज द rationalization form of the given number. See question number 4, 1 by square root 7 minus 2. How can we rationalize this number? We multiply numerator by square root 7 plus 2 and denominator square root 7 minus 2 multiplied by square root 7 plus 2. We know that when we multiply numerator and denominator by the same number, the value of the given number doesn't change. हमें पता है ना कि अगर हम numerator और denominator दोनों को
एक ही नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें इक्विवेलेंट नंबर मिलेगा और वैल्यू चेंज नहीं होती है। तो वही हमने यहाँ पर किया है और मैंने आपको कॉन्सेप्ट बता ही दिया है कि कॉन्जुगेट हम निकालते हैं। क्या कॉन्जुगेट का कॉन्सेप्ट होता है? जो भी साइन दिया रहेगा टू नंबर्स के बीच में उनका हम साइन बदल देंगे। यहाँ पर नेगेटिव है तो हम पॉजिटिव कर देंगे, पॉजिटिव होगा तो हम नेगेटिव कर देंगे, यही कॉन्सेप्ट होता है। और उसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देंगे या ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब क्या होगा, वन में किसी में मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, कोई चेंज होगा नहीं होता है, वही हो जाएगा। और ये कॉन्सेप्ट क्या आ जाता है आइडेंटिटी का, ए माइनस बी ए प्लस बी, ए स्क्वायर मीन्स स्क्वायर रूट सेवन स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर मीन्स टू स्क्वायर। अब देखिए ये वैल्यू क्या हो जाएगी, स्क्वायर रूट सेवन माइनस सॉरी स्क्वायर रूट सेवन प्लस टू, नोमिनेटर में डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट सेवन का स्क्वायर करेंगे क्या होगा सेवन, और टू का स्क्वायर करेंगे फोर, तो सेवन माइनस फोर इज इक्वल टू थ्री, स्क्वायर रूट सेवन प्लस टू अपान थ्री, दिस इज आवर रिजल्टेंट वैल्यू, ये हमारी रिजल्टेंट वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। डियर स्टूडेंट्स, लेट अस कंसिडर लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स फॉर रियल नंबर्स। ये लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स फॉर रियल नंबर्स है क्या, आपको एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स क्लास सेवन्थ में बताया गया होगा। क्लास सेवन्थ में क्या होता था, आप कोई रेशनल नंबर लेके उसको अप्लाई करते थे ना। यहाँ पर क्या होगा कि हम एक रियल नंबर ले लेते हैं, सपोर्ट करिए कि आपके पास एक रियल नंबर है विच इज़ ग्रेटर दैन जीरो, तो लेट ए इज़ ग्रेटर दैन जीरो बी एनी रियल नंबर, एंड पी क्यू बी टू रेशनल नंबर, टू रेशनल नंबर्स, ये दो आपके पास रेशनल नंबर्स हैं और ये आपका एक रियल नंबर है। अब क्या करेंगे, अब हम कुछ लॉ बनाएंगे और उस लॉ के थ्रू जो है हम मूव करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सपोज दैट फर्स्ट लॉ, इफ बेस इज सेम द पावर ऑफ ए इज पी इंटू द पावर ऑफ ए इज क्यू। देखिए यहाँ दोनों बेस सेम है, नाउ वी हैव टू गेट द रिजल्टेंट वैल्यू इज ए रेज टू द पावर पी प्लस क्यू। इसका मतलब क्या निकला कि अगर बेस हमारा सेम है तो हम मल्टीप्लाई अगर करेंगे तो क्या निकलेगा, पावर ऐड हो जाएगी। अब इसका एक एग्जांपल देख लीजिए, सपोज करिए आपके पास 1 बाय टू रेज टू द पावर 7 इंटू 1 बाय टू रेज टू द पावर 1 बाय फाइव, सपोज करिए कि ये है। सी हियर द बेस इज इक्वल, नाउ वी हैव टू ऐड द पावर्स 1 बाय टू टू द पावर 7 प्लस 1 बाय फाइव, 5 7 जा 35 प्लस 1 36, 1 बाय टू रेज टू द पावर 36 बाय फाइव। अगर आपके बेस सेम है तो आप पावर ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सपोज करिए कि बेस ना सेम होकर पावर सेम हो जाए, ऐसी केस में क्या होगा, इन दिस केस हाउ कैन बी डिफाइन अ रियल नंबर। अब बेस हम सेम ना करके, बेस सपोज करिए हमने किया यहां पर किया ए और इसकी पावर हमने पी कर दिया, और बेस हमने किया बी इसकी भी पावर हम पी कर देते हैं। अब बेस सेम नहीं है पावर सेम है, अब मल्टीप्लाई करना है तो इन दिस केस वी हैव टू गेट ए इंटू बी होल रेज टू द पावर पी, होल रेज टू द पावर पी। नाउ सी हियर एन एग्जांपल, सपोज दैट we have 2 raised to the power 7 into
1/3 raised to the power 7. Then the resultant value is 2 × 1/3 raised to the power 7, 2 raised to the power 7 upon 3 raised to the power 7, or 2/3 raised to the power 7. ये वैल्यू हमारी डिफाइन हो जाती है. ये सेकेंड केस हुआ. नाउ वी डिस्कस केस थर्ड. सपोज दैट वी हैव अ रियल नंबर हुज पावर इज पी डिवाइड बाय अ रियल नंबर ए हुज पावर इज क्यू. नाउ वी हैव टू गेट ए रेज टू पावर पी माइनस क्यू व्हेन पी इज ग्रेटर देन क्यू. आपके पास एक रियल नंबर है जिसमें न्यूमरेटर की पावर पी है, डिनोमिनेटर की पावर क्यू है, लेकिन बेस दोनों के सेम है. दोनों के जब बेस सेम है तो क्या होगा, डिवीजन करने पर उनके पावर को आप सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, और जब आप सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो आपको वैल्यू जो मिलती है दैट इज़ आवर रिजल्टेंट वैल्यू. इस केस में देखिए मैंने क्या किया है, पी इज़ ग्रेटर देन क्यू. पी अगर क्यू से बड़ा है, पी इज़ ग्रेटर देन क्यू है, तब हम पी में से क्यू को सब्ट्रैक्ट करेंगे. अगर पी क्यू से छोटा है, एक केस ये भी बनेगी, तो ऐसी केस में हम क्या करेंगे, ए रेज टू पावर पी अपान ए रेज टू पावर क्यू. अब हमारा पी जो है वह क्यू से छोटा हो गया, पी इज लेस देन क्यू. इन दिस केस वी हैव टू गेट 1/a रेज टू पावर क्यू माइनस पी. इस केस में हम इसको ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे. इसका कॉन्सेप्ट क्या हुआ कि जो छोटा होगा पावर वो बड़े वाले पावर से सब्ट्रैक्ट होगा. अब दोनों केस के आप एग्जांपल्स देख लीजिए. इसको मान लेते हैं ये हमारा केस ए है, तो ये केस हमारा बी. इसका कोई एग्जांपल एक लेते हैं, 1/2 रेज टू द पावर 3 डिवाइड बाई 1/2 रेज टू द पावर 2. अब यहाँ देखिए पी जो है क्यू से ग्रेटर है, ऐसी केस में 1/2 रेज टू द पावर 3 माइनस 2 इज इक्वल टू 2 रेज टू द पावर 1/2 रेज टू द पावर 1 मीन्स 1/2. ये तो फर्स्ट केस से रिलेटेड है. सेकेंड केस से रिलेटेड क्या होगा, आइए देखते हैं एग्जांपल. अब सपोज करिए यहीं पर मैं पावर चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर 3 है, यहाँ पर मैंने 4 कर दिया. अब देखिए 3 इज लेस देन 4, केस आपकी सेकेंड बन गई. और अब पावर क्या होगा, 4 में से आपका 3 सब्ट्रैक्ट होगा. इसका मतलब क्या हुआ, डिवीजन के फ्रेम में है ना, किसके फ्रेम में है, ये डिवीजन के फ्रेम में है, तो ये पावर जो होगी इसमें से सब्ट्रैक्ट होगी. अब ये पावर जब इसमें से सब्ट्रैक्ट होगी तो इसका क्या मतलब निकला कि 1/a रेज टू द पावर क्यू माइनस पी. अब क्यू माइनस पी मीन्स 1/2 रेज टू द पावर 4-3. अब 4-3 करेंगे 1/2 रेज टू द पावर 1. अब ऐसी केस में क्या होता है, 1 डिवाइड बाय 1/2 का मतलब क्या होता है, 1/1. अब मल्टीप्लाई के फॉर्म में क्या हो जाएगा, 1 × 2/1 इज इक्वल टू 2. ये आपका रिजल्टेंट वैल्यू निकलेगा. तो ये एग्जांपल क्या दिखा रहा है, ये अगर आपके बेस सेम है लेकिन पावर में चेंजेज है, अगर आपका न्यूमरेटर का पावर डिनोमिनेटर के पावर से ग्रेटर है, तो ऐसी केस में क्या करते हैं, हम ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे पहले का. अगर न्यूमरेटर की पावर डिनोमिनेटर की पावर से छोटी है तो हम ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करते हैं, ठीक है. और ये आपको पता है कि अगर कोई नंबर डिवाइड किया जाता है, अब 1 इज़ डिवाइड बाय 1/2, तो आपको पता है सेकेंड नंबर के फ्रेम को हम
मल्टीप्लाई के फॉर्म में चेंज करके न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर बना देते हैं, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर बना देते हैं, मींस सेकेंड नंबर का हम जो है इनवर्स निकाल लेते हैं, तब मल्टीप्लाई करते हैं। इट इज़ क्लियर? नाउ वी डिस्कस फोर्थ ला। इन फोर्थ ला सपोज दैट वी हैव टू रेशनल नंबर्स, बोथ आर डिफरेंट बेसिस एंड पावर्स आर ऑल्सो डिफरेंट। बेस भी डिफरेंट है, पावर भी डिफरेंट है। ऐसी केसेस में हम क्या करेंगे? ऐसे केसेस में हम उनको सिंपल वे से सॉल्व करते हैं। उनको किससे सॉल्व करेंगे? सिंपल वे से सॉल्व करेंगे। जैसे हम सपोज करिए ए रेज टू पावर पी इंटू बी रेज टू पावर क्यू। अब ये दोनों डिफरेंट है ना, इसमें कोई ला नहीं लगेगा, बेस भी सेम नहीं है, ये भी नहीं सेम है, तो इसको हम ऐसे ही सॉल्व कर देते हैं। ठीक है, सपोज करिए जैसे टू रेज टू पावर थ्री एग्जाम्पल है एक, इंटू थ्री रेज टू पावर फोर। तो ऐसे केस में क्या करेंगे? इनको हम सिंपल वे से सॉल्व करेंगे, टू मल्टीप्लाइड बाई थ्री टाइम्स एंड थ्री मल्टीप्लाइड बाई फोर टाइम्स, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर टू जा एट, और थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री जा एट्टी वन, एट वन जा एट, एट एट जा सिक्सटी फोर। दिस इज आवर आंसर। फिफ्थ ला देखिए, इन फिफ्थ ला सपोज करिए कि आपके पास एक रेशनल नंबर दिया है या रियल नंबर दिया है, और इस रियल नंबर की पावर आपकी m है और इसकी भी पावर जो है n है। m और n दोनों रेशनल नंबर हैं, तो इन दिस केस क्या होगा? इन दोनों का मल्टीप्लाई डायरेक्ट होता है, a रेज टू पावर m इंटू n। कैसे इसे अप्लाई करेंगे? सपोज करिए टू रेज टू पावर थ्री, फोर रेज टू पावर फोर, ये वैल्यू आपको दिया। अब डायरेक्ट मल्टीप्लाई करने का मतलब टू रेज टू पावर थ्री इंटू फोर कर सकते हैं, थ्री फोर जा थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो यहाँ इसकी पावर क्या हो जाएगी? ट्वेल्व हो जाएगी। ठीक है, अब इस जो पावर का हम आर्डर है चेंज कर सकते हैं। अगर हम इसको ऐसे भी लिखते ए रेज टू पावर एन, फोर रेज टू पावर एम, तो भी वैल्यू यही रहती। इट इज़ क्लियर? वैल्यू में कोई चेंजिंग होती नहीं है, ये वैल्यू बदल जाएगी, वैल्यू बदलती नहीं है, वही रहती है। एक एग्जांपल और देखते हैं। सपोज डैट वी हैव वन बाई टू रेज टू द पावर माइनस थ्री एंड होल रेज टू द पावर माइनस फाइव। नाउ द रिजल्टेंट वैल्यू इज वन बाई टू रेज टू द पावर माइनस थ्री मल्टीप्लाइड बाई माइनस फाइव। वी हैव टू गेट 1 बाई टू रेज टू द पावर 5, 3 जा 15, माइनस माइनस मल्टीप्लाइड करेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो 1 बाई फाइव, 1 बाई टू रेज टू द पावर प्लस 15। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट। नाउ सिक्स्थ देखते हैं क्या होगा। सपोज दैट अ नंबर इज ए हुज पावर इज माइनस पी। नाउ वी रिप्रेजेंट दिस नंबर वन बाई ए रेज टू पावर पी। कहने का मतलब अगर ये पावर आपके डिनोमिनेटर में आ जाएगी तो पॉजिटिव बन जाएगी। अच्छा, अगर कोई पावर ऐसे दी हो वन बाई ए रेज टू पावर माइनस पी, तो ये जब ऊपर जाएगी न्यूमरेटर में जाएगी तो ये पॉजिटिव बन जाएगी। ये भी दो केसेज इसके हैं, फर्स्ट है या सेकेंड है। अब इसका एक एग्जांपल देखिए। सपोज करिए 1 बाई थ्री रेज टू द पावर माइनस फाइव। तो ऐसी केस में क्या करेंगे? इसका हम रेसिप्रोकल करेंगे, 3 रेज टू द पावर 5 हो जाएगा ना, बहुत ही सिंपल है। या इसको इस कॉन्सेप्ट के बेसिस पे लगाओगे तो क्या होगा? 1 बाई एक वैल्यू क्या है? 1 बाई थ्री है, 1 बाई थ्री रेज टू द पावर 5। अब आपको पता है 1 से डिवाइड करते हैं जिसमें, तो इसका रेसिप्रोकल हो जाता है, तो 3 बाई 1 रेज टू द पावर 5, इट मीन्स 3 रेज टू द पावर 5। इट इज क्लियर?
नाउ इस फ्रेम में देखिए, सपोज करिए क्वेश्चन दिया है 1/2⁻⁷। अब इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, 2⁻⁷। पावर नीचे से ऊपर जाएगी तो प्लस, ऊपर से नीचे आएगी तो अगर नेगेटिव है तो प्लस हो जाएगा, पॉजिटिव है तो माइनस हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट है पावर का, पावर अगर नीचे से ऊपर जाती है तो अगर प्लस है तो माइनस हो जाएगी, माइनस है तो प्लस हो जाएगी। पावर अगर आप ऊपर से नीचे लाओगे तो प्लस है तो माइनस हो जाएगी, माइनस है तो प्लस हो जाएगी। यही हमने किया है। यहाँ देखिए, यहाँ ऊपर नेगेटिव है, नीचे आ गया पॉजिटिव बन गया। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, ए रेज टू पावर माइनस पी बाई वन। ऐसे यहाँ पर ये नीचे देखिए डिनोमिनेटर में नेगेटिव है, न्यूमरेटर में चला गया पॉजिटिव हो जाता है पावर। तो हमें जब सॉल्व करना होता है कोई क्वेश्चन, तो उस क्वेश्चन में हमें क्या करना पड़ता है, हम उस नंबर को पॉजिटिव एक्सपोनेंट के पावर में कन्वर्ट करते हैं। और पॉजिटिव एक्सपोनेंट के पावर में कन्वर्ट करने का सिंपल सा रूल है कि हम वैल्यू को क्या करेंगे, पावर्स को हम ऊपर नीचे करते हैं। ऊपर नीचे करने का मतलब ऊपर से नीचे ले जाएंगे, मतलब न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में ले जाएंगे या डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में ले जाएंगे। तो हमारी पावर जो होती है वो पॉजिटिव बन जाती है। तो पावर जब पॉजिटिव बन जाती है तो ऐसी केस हमारी स्टैंडर्ड केस बन जाती है। और हमें क्वेश्चन जो सॉल्व करने होते हैं वो भी स्टैंडर्ड केस में ही बनाने पड़ते हैं। और कभी कभी ऐसा भी पूछा जाता है कि जो नंबर आपको दिया गया है उसको पॉजिटिव पावर्स में कन्वर्ट करिए, सॉल्यूशन उसका जो हो पॉजिटिव पावर्स के फ्रेम में हो। तो पॉजिटिव पावर के फ्रेम में कन्वर्ट करने का सिंपल सा रूल यही होता है। डियर स्टूडेंट्स, लेट अस कंसीडर एक्सरसाइज 1.6 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फाइंड इन फर्स्ट क्वेश्चन 64⁻⁰, इन सेकेंड क्वेश्चन 32⁻⁵, इन थर्ड क्वेश्चन 125⁻⁰। सी हियर, इन ऑल क्वेश्चंस द पावर इज रेशनल नंबर एंड द वेस इज रियल नंबर। नाउ फर्स्ट वी फाइंड द प्राइम फैक्टर ऑफ 64। वी नो दैट 64 इज डिविजिबल बाई 2, 2, 3 इज 6, 2, 2 इज 4। अगेन वी डिवाइड दिस वैल्यू बाई 2, वी गेट दिस वैल्यू इज 16। अगेन 16 डिवाइड बाई 2, वी गेट 8, 8 डिवाइड बाई 2, 4, 4 डिवाइड बाई 2, 2, 2 डिवाइड बाई 2 इज इक्वल टू 1। नाउ वी सी हियर 64 इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 मल्टीप्लाइड बाई 6 टाइम मीन्स 2⁻⁶। नाउ वी इंक्रीज द पावर ऑफ 64 इज 1/2, इट मीन्स 64⁻⁰ 1/2। हियर सी 2⁻⁶ होल रेज टू पावर 1/2, देन वी गेट 2⁻⁶ मल्टीप्लाइड बाई 1/2, 2 1 जा 2, 2 3 जा 6, 2⁻³ मीन्स 2 × 3 टाइम्स 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, आवर आंसर इज 8। सिंपल सा रूल है क्या कि इसका हम प्राइम फैक्टर करते हैं। 1/2 के मतलब आपको ऑलरेडी पता है, क्लास 8 में बताया गया होगा। 1/2 मीन्स स्क्वायर रूट निकालना है वैल्यू का। तो यहाँ पर देखिए हमने इसका प्राइम फैक्टर किया है। प्राइम फैक्टर करने का रूल आपको पता ही है, सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर लेंगे। ये इवन नंबर है तो इवन नंबर सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर में इवन नंबर आपका 2 है, 2 से आप तब तक डिवाइड करते रहिए जब तक कि वो वैल्यू कट रही है। तो ये देखिए कटता चला जाएगा, लास्ट में 1 आ गया तो इसका मतलब यहाँ पर आपकी वैल्यू अब आगे नहीं होगी। तो जब आगे नहीं होगी तो इसका आप बना लीजिए, देखिए कितने बार 2 ने आपने यूज किया, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो 6 टाइम हमने यूज किया। तो 2⁻⁶ इसको हम 6 डिनोट कर सकते हैं। तो यहाँ हमने इसको डिनोट किया और इसके बाद क्या करते हैं, अब हमें पावर 1/2 करना है। पावर हमने 1/2 किया तो पावर 1/2 करने पर ये हुआ। और ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आता है, बेस सेम हो, पावर आपकी कुछ भी हो अलग अलग होती हैं तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई हो जाता है, m इंटू n बन जाता है। तो यही हमने यहाँ पर किया है। और यहाँ पर देखिए 6 × 1, 6, 6/2 करोगे तो 3 आ जाएगा, या 2 से 6 को डिवाइड करोगे 3 आ जाएगा। तो क्या आएगा, 2⁻³, 3 टाइम 2 को मल्टीप्लाई करोगे 8 आ जाएगा। नाउ इट इज़ क्लियर। इन क्वेश्चन नंबर सेकेंड, सी हियर 32⁻⁵,
यहाँ पर इसको हमने इरेज कर दिया, अब 32 का स्ट्रक्चर बन गया कि नहीं बन गया। अब यहाँ देखिए 32 को कितने टाइम मल्टीप्लाई किया गया है, 2 से, तो 32 बनेगा। यहाँ ऐसे गई है, 32 का प्राइम फैक्टर क्या है, 2 × 2 × 2 × 2 × 2 मीन्स 2 मल्टीप्लाइड बाई 5 टाइम्स, तो इसकी पावर क्या हो जाएगी, 2 raised to power 5। अब 32 की वैल्यू क्या हो गई, 2 raised to power 5। यहाँ पर 1/5 करना है, 32 raised to power 1/5 अगर आप करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, 2 raised to power 1/5, और ये वैल्यू क्या हो जाएगी, दिस, ये भी डायरेक्ट मल्टीप्लाई के फॉर्म में है, तो 2 raised to power 5 1 multiplied by 1/5, 5 कैंसिल मीन्स 2 raised to power 1, वी हैव टू गेट 2। जस्ट सेम लाइक वी हैव टू सॉल्व क्वेश्चन नंबर 3। इन क्वेश्चन नंबर 3 125 फाइंड प्राइम फैक्टर ऑफ 125 का प्राइम फैक्टर करिए। आपको हमने बताया है कि कोई भी नंबर 5 से डिविजिबल होगा अगर उसका यूनिट डिजिट 5 है, तो दिस नंबर इज डिविजिबल बाय 5, तो फर्स्ट वी डिवाइड दिस नंबर बाय 5, 5 2 10, 2 5 5 25, अगेन दिस नंबर इज डिवाइड बाय 5, 5 5 25, अगेन दिस नंबर इज डिवाइड बाय 5, 5 1 5, इट मीन्स द प्राइम फैक्टर ऑफ 125 इज 5 × 5 × 5, 5 मल्टीप्लाइड बाय 3 टाइम्स मीन्स 5 raised to power 3। नाउ वी इंक्रीज द पावर ऑफ 125 इज 1/3, इंक्रीज द पावर ऑफ 125 बाय 1/3, वी सी हियर 5 raised to power 3 4 raised to power 1/3, वी हैव टू गेट दिस वैल्यू 3 मल्टीप्लाइड बाय 1/3 एंड 3 1 3 3 1 3, 1 मल्टीप्लाइड बाय 1, we have to get this value 5 raised to power 1, our answer is 5. It is clear, in case 1/3, it means cube root of the given number. This concept we have discussed in earlier classes. Now we discuss question number 2, find first question, 9 raised to power 3/2, first we find the prime factor of 9, the prime factor of 9 is 3 3 is 9, it means 3 × 3, 4 raised to power 3/2, और सॉल्व दिस नंबर, 3 × 3, नाउ वी चेंज दिस वैल्यू इन द एक्सपोनेंट फॉर्म 3 raised to power 2, नाउ वी इंक्रीज द पावर ऑफ 9 is 3/2, राइट हैंड साइड 3 raised to the power 2 whole raised to power 3/2, now again we use the concept of this a raised to power m whole raised to power n, we have to get a raised to power m into n, this is the law of exponent, we apply here, 2 multiplied by 3/2, we know that 2 multiplied by 3/2 means 2/1 × 3/2, 2 1 2 2 1 2, we get here 3, the power of 3 is 3, we have to get 3 multiplied by 3 times, we get 3 3 is 9 9 3 is 27. These are the very simple question, so we are using the prime factorization and we get
सम नंबर हुज पावर इज समथिंग एंड वी अप्लाई द एक्सपोनेंट्स लॉ वी हैव टू गेट आवर सॉल्यूशन. इन क्वेश्चन नंबर सेकेंड सेज 32 रेज टू पावर 2/5. नाउ वी नो दैट द प्राइम फैक्टर ऑफ 32 इज 2 रेज टू द पावर 5. नाउ इंक्रीज द पावर ऑफ 32 2/5. तो यहां पर भी इंक्रीज करिए 2 रेज टू पावर 5, 4 रेज टू पावर 2/5. वही कॉन्सेप्ट लगा ना, डायरेक्ट मल्टीप्लाई करिए. 5 1 जा 5, 5 5 से कैंसिल 1, 2 1 जा 2, 2 रेज टू पावर 2, 2 2 जा 4. पावर जितनी होगी उतनी टाइम आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वैल्यू क्या मिलती है वो, तो 2 2 जा 4. इन क्वेश्चन नंबर थर्ड 16 रेज टू पावर 3/4. 16 रेज टू पावर 3/4. कन्वर्ट 16 इन एक्सपोनेंट फॉर्म. वी हैव टू गेट 2 रेज टू द पावर 4. 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 8 2 जा 16. नाउ वी इंक्रीज द पावर ऑफ 16 इज 3/4. सी हियर 2 रेज टू पावर 4, 4 रेज टू पावर 3/4. दोनों साइड में पावर इंक्रीज होती है. अब डायरेक्ट मल्टीप्लाई का आप कॉन्सेप्ट जानते हो. 2 रेज टू पावर 4 मल्टीप्लाइड बाई 3/4. 4 1 जा 4, 3 1 जा 3, 2 रेज टू पावर 3, दैट इज 2 मल्टीप्लाइड बाई 3 टाइम्स. वी हैव टू गेट 2 2 जा 4, 2 जा 8. सी हियर क्वेश्चन नंबर 4. फाइंड द वैल्यू ऑफ 125 4 रेज टू पावर माइनस 1/3. फर्स्ट वी चेंज द पावर ऑफ द गिवन नंबर इन पॉजिटिव फॉर्म. वी नो दैट वी हैव टू रिप्रेजेंट दिस वैल्यू 1/125 रेज टू पावर 1/3. दिस कॉन्सेप्ट इज कमिंग फ्रॉम a रेज टू पावर माइनस पी इज इक्वल टू 1/a रेज टू पावर पी. नाउ वी फाइंड द प्राइम फैक्टर ऑफ 125. वी नो दैट द प्राइम फैक्टर ऑफ 125 इज 5 रेज टू पावर 3 एंड होल रेज टू पावर 1/3. सी हियर 1/5 रेज टू पावर 3 मल्टीप्लाइड बाय 1/3. 3 1 जा 3, 1 1 जा 1, 1/5 रेज टू पावर 1 मीन्स 1/5. दिस इज द वैल्यू ऑफ दिस नंबर. सी क्वेश्चन नंबर थर्ड. इन क्वेश्चन नंबर थर्ड सिंप्लीफाई. फर्स्ट क्वेश्चन सेज 2 रेज टू द पावर 2/3 इंटू 2 रेज टू द पावर 1/5. सी हियर द बेस ऑफ द गिवन नंबर्स आर सेम, सो द पावर ऑफ 2 इज 2/3 प्लस 1/5. वी नो दैट इफ द बेस आर सेम देन वी ऐड द गिवन पावर्स. यहां पर पावर्स हम ऐड कर देंगे. अब पावर ऐड करेंगे तो क्या होगा, 2/3. इन दोनों का एलसीएम लीजिए. 3/5 का एलसीएम क्या होता है, 15. 3 डिवाइड 15, वी हैव टू गेट 5. 5 2 जा 10 और 3 1 जा 3, 10 प्लस 3 2 रेज टू पावर 13/15. सेकेंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, इन सेकेंड क्वेश्चन 1/3 रेज टू पावर 3 होल रेज टू द पावर 7. यहाँ देखिए आपके
पावर की पावर है ना, वन की पावर कुछ भी करिए उसके वैल्यू में कोई चेंजिंग नहीं आती है। अब यहाँ पर ये जो होगा दोनों में डिवाइड हो जाता है, अगर मैंने इसको ना लिखाया हो, शायद नहीं लिखाए हैं, ये जानते रहिए, ए रेज टू पावर समथिंग, बी रेज टू पावर समथिंग, अगर नहीं है, अगर हम पावर दोनों की कर देते हैं एम, तो ये पावर दोनों में डिवाइड होगा, ए रेज टू पावर एम डिवाइड बाई बी रेज टू पावर एम। यहाँ पर इसकी भी पावर कुछ है ना, यहाँ पर मैंने इसकी पावर सपोज करिए एन कर दिया, तो यहाँ भी पर क्या हो जाएगा, एम से एन में मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये वैल्यू यहाँ पर हम डिफाइन करेंगे, तो यहाँ पर जब डिफाइन करेंगे वन की पावर कुछ भी करिए कोई चेंजेज नहीं है, दिखाई दे रहा है ना, वन की पावर कुछ भी करिए कोई चेंजेज नहीं है। देन वन थ्री रेज टू द पावर थ्री मल्टीप्लाइड बाय सेवन, एंड थ्री मल्टीप्लाइड बाय सेवन मीन्स थ्री सेवन ज़ा 21, थ्री रेज टू पावर 21, दिस इज आवर आंसर। नाउ कंसीडर क्वेश्चन नंबर थर्ड, इन क्वेश्चन नंबर थर्ड 11 रेज टू पावर 1/2 डिवाइड बाई 11 रेज टू द पावर 1/4, बेस आर सेम, सो इन द फॉर्म ऑफ डिवीजन वी हैव टू गेट 11 रेज टू पावर 1/2 माइनस 1/4। सॉल्व दिस वैल्यू, 1/2 माइनस 1/4, द एलसीएम ऑफ 2 एंड 4 इज 4, 2 डिवाइड बाय 4 नॉट, 4 डिवाइड बाय 2, 2 टू जा 4, 2 मल्टीप्लाइड बाय 2, 2, 4 डिवाइड बाय 4 1, 1/4, 2 माइनस 1 इज इक्वल टू 1। नाउ दिस वैल्यू इज 11 रेज टू पावर 1/4, इट इज क्लियर। नाउ वी डिस्कस क्वेश्चन नंबर 4, इन क्वेश्चन नंबर 4 7 रेज टू पावर 1/2 8 रेज टू पावर 1/2, 7 रेज टू पावर 1/2 इंटू 8 रेज टू पावर 1/2, सी हियर बेस आर नॉट सेम, जब बेस सेम नहीं होगा तो इसकी केस हमने क्या बताया, लेकिन यहाँ पर पावर सेम है, सेकंड केस मैंने बताया बेस सेम नहीं है पावर सेम है, तो क्या करेंगे बेस का आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, पावर वही रहने देते हैं, 7 8 56 56 रेज टू द पावर 1/2, ये इसका सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। इन दिस वे दिस एक्सरसाइज हैज डन, और ये चैप्टर भी आपका डन हो गया, इसका आप फेयर बनाइए, और फेयर बनाने के बाद आप अपनी फाइल कंप्लीट करिएगा, नेक्स्ट वीडियो जो हम अपलोड करेंगे उसमें आपका पॉलीनोमियल्स के बारे में डिस्कशन होगा, ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।